सांस लेने में दिक्कत होती है, खांसी वगैरह होती है, खांसी आने लग जाती है, तो उस स्थिति में हमारे यहाँ एक बहुत ही सस्ती दवा मिलती है और वो इतना जल्दी इफेक्ट करती है, जिनको भी खांसी आती है वो प्रयोग कर सकते हैं। उसका नाम है कंठामृत। मुंह में डाल करके चूसते रहो और देखो कि इमीडिएट आपको रिलीफ मिलेगा। जिनके भी खांसी है, दमा है, होता है ना, तुरंत इमीडिएट प्रभाव डालता है कंठामृत और ब्रोंकोम, दोनों मिला करके गाल के नीचे दबा दिया करो, आधे एक घंटे में गायब भी हो जाता है मुंह में से। तो ये लेने से आपको बहुत लाभ मिलेगा।